Hello my dear viewers and my dear students. Today I would like to explain statistician role in pharmaceutical development. This video I have made to clear the doubt regarding the stat or the math. Like for the pharma student, they have doubt why we read, why we have a maths or the stat course in our degree. There is no need to learn or the read about the maths and stat. But please make sure and clear one thing: stat and statisticians, they are very important for the pharmaceutical development as well. If you really like my channel, please do subscribe it and don't forget to like and share this video to spread the knowledge regarding the statistician's role in pharmaceutical development. What are the main steps of the pharmaceutical development? First is the compound delivered from discovery. Early studies like preclinical and clinical development for market launch. Regulatory submission approval, life cycle management. These are all steps of the pharmaceutical development where we need the statisticians. ये सब steps हैं जो pharmaceutical development में use होते हैं और जहाँ पे statisticians की ज़रूरत होती है. यही main reason है कि statistician हैं और जो maths और stat subject हैं वो हमारे pharmacy course में भी include होते हैं. Next is a discovery step. In the discovery step, these are the elaborated step of the discovery. First is the targeted development, clinical unmet medical need, seek series of molecules that he target, select candidate which have desired activity, test molecule to quantify effect on target. और ये है जो discovery के main steps हैं. First में जैसे हम target को develop करते हैं, target is like your lead or your drug. उसके बाद clinical unmet medical need को हम fulfill करते हैं, series of molecule को बनाते हैं जो target को hit करे. उसके बाद हम desired compound को select करते हैं जिसकी activity वो target के लिए जरूरी हो. In the last we have to test the molecule, उसकी effect को quantify करने के लिए target के ऊपर. Next next one is a target identification. What do you mean by target identification? What is needed? What features are desired? What is acceptable in terms of risk? Cross-functional teams comes up with the target product profile. Target identification. इसका मतलब होता है कि जो हम example के तौर पे हम करते हैं कि जैसे हमने 100 compound बनाए, 100 में से हमने देखने हैं कि जो हमारा जो ग्रुप है जो हमें ज़रूरी है, जैसे हम कैंसर के अगेंस्ट कोई कंपाउंड बना रहे हैं, देखने हैं कि उसमें उस कंपाउंड्स में ऐसे फीचर हैं जो एंटी कैंसर एक्टिविटी के लिए ज़रूरी है, क्या वो रिस्क को एक्सेप्टेबल करता है और उसमें फंक्शनल टीम जो फंक्शनल टीम है वो टारगेट जो लिगेंड है जो ड्रग है उसके प्रोडक्ट प्रोफाइल को मीट करती है. दीज आर ऑल अबाउट द टारगेट आइडेंटिफिकेशन. नेक्स्ट इज द स्टैटिशियन रोल इन द टारगेट आइडेंटिफिकेशन. प्रोवाइड साइंटिफिक मेथड थिंकिंग इनटू द टारगेट वैल्यूएशन प्रोसेस. एक चीज़ जैसे जो ये एक साइंटिफिक मैथड देता है, साइंटिफिक मैथड मीन ये क्वांटिटेटिव मेथड देता है जिसके द्वारा हम सोच सकते हैं कि टारगेट वैल्यूएशन प्रोसेस ऐसे हो सकती है. ठीक है, असेस द एबिलिटी टू क्वांटिफाई इफेक्ट ऑन द टारगेट ऑफ इंटरेस्ट. ऐसी एबिलिटी को असेस करता है जिसके द्वारा हम क्वांटिफाई करते हैं जो इफेक्ट है. जैसे टारगेट ऑफ इंटरेस्ट मीन जैसे हमने एंटी कैंसर बनानी है तो कैंसर टारगेट को इफेक्ट करे, अगर हमने कफ की बनानी है तो कफ टारगेट को इफेक्ट करे, उसको क्वांटिफाई करता है स्टैटिशियन. दस एनिमल मॉडल ट्रांसलेट इनटू ह्यूमन, हाउ विल इफेक्ट डोज बी आइडेंटिफाई. जैसे हमने एक्टिविटी करी ड्रग की चूहों पे, अब हमने उसको ट्रांसलेट करना है इंसानों पे, और ये भी स्टैटिशियन को
पता होता है कि कैसे उसको ट्रांसलेट करना होता है. एंड इफ़ यू वॉन्ट टू नो अबाउट द ट्रांसलेशन ऑफ द एनिमल मॉडल इन टू ह्यूमन, प्लीज टू कमेंट इन द कमेंट बॉक्स. आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन दैट इन डिटेल ऑल्सो. प्रोवाइड क्रिटिकल इनपुट इन टू क्वान्टिफिकेशन ऑफ रिस्क. जो जो जरूरी जरूरी क्रिटिकल हमें इनपुट चाहिए रिस्क को क्वान्टिफाई करने के लिए, ये स्टैटिस्टिशियन है जो उसको प्रोवाइड करता है. असिस्ट इन एस्टैब्लिश गो और नो गो डिसीजन क्राइटेरिया. और स्टैटिस्टिशियन ही एक रिलेशन एस्टैब्लिश करता है जिसके द्वारा हमें पता चलता है कि हमें इस ड्रग को बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए. दीज आर ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टैटिस्टिशियन. नेक्स्ट इज द अर्ली क्लिनिकल स्टेज. इन द अर्ली क्लिनिकल स्टेज देर इज अ स्टेप्स लाइक फार्माकोकाइनेटिक. इन दिस वी हैव टू फाइंड द डोज. Dose is decided by the single ascending dose and the multiple ascending dose, metabolism and elimination, and drug interaction studies. These are all under come under the early clinical stage. Is the compound safe enough to dose in an effective range? What are the kinetic properties, that is linear dose response and accumulation on multiple dosing? जो क्लिनिकल स्टेज स्टेजेस हैं उसमें हम ड्रग की डोज डिसाइड करते हैं और हम देखते हैं जो डोज डिसाइड करी है वो उस रेंज में हमारी ड्रग है वो सेफ है. और काइनेटिक प्रॉपर्टी को हम मॉनिटर करते हैं बाय लीनियर डोज रिस्पांस. लीनियर मीन जिसमें डोज और जो इफेक्ट है डायरेक्ट रिलेशन हो. अकमुलेशन ऑन मल्टीपल डोजिंग, कि अगर हमने बहुत ज़्यादा ड्रग मल्टीपल डोज में अगर लेंगे तो उसका अकमुलेशन इफेक्ट क्या होगा हमारी बॉडी पर. And this statistician's responsibility, like they review the off margin from the animal data, agree criteria for stopping dose escalation, plan for go and no go on decision, ensure program access, areas of potential safety risk identify in animal tox study. इसमें जो statistician है वो रिव्यू ऑफ मार्जिन करता है कि एनिमल डाटा से कितना मार्जिन है सेफ्टी का, और डोज एक्सेलेशन को स्टॉप करता है. और स्टैटिस्टिशियन इसमें भी बताता है कि हमें फर्दर इस प्रोसेस को प्रोसीड करना चाहिए गो और नो, और वी कैन से दैट यस हाँ या ना. और इसमें ऐसे प्रोग्राम को असेस करते हैं जिसमें हम पोटेंशियल सेफ्टी रिस्क को आइडेंटिफाई करते हैं इन द एनिमल टॉक्सिसिटी स्टडीज. Next is a development for the market launch. In this, first is a clinical development plan. What needs to be done to support desired claims in the world market? That is a regulatory requirement. Market launch की launch के लिए जो develop करता है उसमें first है clinical develop plan. इसमें हम वो support को check करते हैं world market के according जो हमें ज़रूरी होती है, और हमें कह सकते हैं जो रेगुलेशन के लिए मेन रिक्वायरमेंट है उनको हम चेक करते हैं. व्हाट ट्रायल विच ड्रग इंटरेक्शन स्टडीज़, और कौन से ट्रायल करने चाहिए, ड्रग इंटरेक्शन स्टडी कौन सी करनी चाहिए फॉर मार्केट लॉन्च. व्हाट आर द कंपटीटर्स एंड देयर प्रोफाइल, कंपटीटर्स को चेक करते हैं, उनके प्रोफाइल को चेक करते हैं. इज़ देयर समथिंग वी कैन डेमोंस्ट्रेट वैल्यू फॉर द पेशेंट, एफिकेसी और द सेफ्टी. एफिकेसी और सेफ्टी के लिए हम वैल्यू को डेमोंस्ट्रेट करते हैं कि हमारे पेशेंट के लिए कितनी वैल्यू चाहिए. एस्पेक्ट ऑफ डिवेलपमेंट फॉर द मार्केट, फर्स्ट इज़ अ प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट, डोज सिलेक्शन, कन्फर्मेटरी स्टडीज मिनिमम ऑफ टू, लॉन्ग टर्म सेफ्टी स्टडीज, स्टडीज बेस्ड ऑन प्रॉपर्टीज ऑफ ड्रग थ्रू क्यूटी स्टडी फॉर ईसीजी चेंजेस, एंड इंट्रैक्शन बेस्ड स्टडीज ऑन कनकॉम्बिटेंट यूज और मेटाबॉलिक पाथवे. एस्पेक्ट ऑफ डिवेलपमेंट मार्केट के लिए हम चेक करते हैं, इसमें कॉन्सेप्ट को चेक करते हैं, डोज को सिलेक्ट करते हैं, कन्फर्मेटरी स्टडी करते हैं जिससे द्वारा हमें पता चलता है कि इतनी डोज रखनी है, और लॉन्ग टर्म सेफ्टी स्टडीज करते हैं कि वो ड्रग है जो सेफ तो है ह्यूमन यूज़ के लिए,
और उसकी प्रॉपर्टीज़ ऑफ ड्रग को हम उस पर स्टडी करते हैं। जैसे हमने वो जो हम दिल की ECG करवाते हैं उसकी QT स्टडी करते हैं, उसमें एक वो प्रोग्राम्स होते हैं QT स्टडीज़। इफ़ यू वांट टू नो अबाउट द QT प्लीज़ टू कमेंट इन द कमेंट बॉक्स, आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन दैट इन डिटेल ऑल्सो। और इसके द्वारा इंट्रैक्शन स्टडीज़ करते हैं और मेटाबॉलिक पाथवे करते हैं कि जैसे हमने कोई ड्रग खाई उसके मेटाबोलाइट बने, उसके पाथवे में जो पाथवेज प्रोड्यूस हुए जो मेटाबोलाइट प्रोड्यूस हुए उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, क्या वो सेफ हैं या नहीं। इन द डिवेलपमेंट फेज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ स्टैटिशियंस लाइक हेयर वी हैव टू स्टडी द डिज़ाइन डिसीजंस, सिलेक्शन ऑफ प्राइमरी एंड पॉइंट फॉर द स्टडीज, रिस्क असेसमेंट, need to adjust for multiple comparison and interim analysis, quantification of decision criteria, data monitoring boards. इसमें जो statistician है वो design decision देता है, इसका मतलब हाँ या ना कि ये process करनी चाहिए कि नहीं। primary endpoint को select करता है for studies, रिस्क को असेस करते हैं जैसे मल्टीपल कंपैरिजन करते हैं, दो ड्रग का कंपैरिजन कर लिया, इंटरिम एनालिसिस कर दिया, ऑल दैट, और क्वांटिफाई करते हैं कि लाइक अगर सपोज हमने कोई ड्रग खाई किसी का जीरो इफेक्ट आया, किसी का वन आया, किसी का टू है, दैट इज़ अबाउट द क्वांटिफिकेशन। और लास्ट में डाटा मॉनिटरिंग बोर्ड होता है जो मॉनिटर करता है, ठीक है, डाटा को। नेक्स्ट लास्ट वन इज़ द रेगुलेटरी सबमिशन एंड द अप्रूवल। रेगुलेटरी सबमिशन जैसे हम पोस्ट मार्केट सर्विलेंस करते हैं, दैट इज ऑल अबाउट द रेगुलेटरी सबमिशन एंड द अप्रूवल। हेयर फर्स्ट सिंथेसाइज द डाटा प्रोवाइड थ्रू स्ट्रक्चर डिस्क्रिप्शन, प्रोवाइड स्टैंडर्डाइज इंफॉर्मेशन इन एग्रीड फॉर्मेट, सपोर्ट द पैकेज, एग्री द लेबल। जो रेगुलेटरी सबमिशन या अप्रूवल है उसमें हम डाटा को बनाते हैं, पहले उसकी स्ट्रक्चर को डिस्क्राइब करते हैं, उसकी स्टैंडर्डाइज इंफॉर्मेशन एक फॉर्मेट में लिखते हैं और उसका पैकेज बनाते हैं और लास्ट में उसको लेबल करते हैं। इन दिस स्टैटिस्टिशियन रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइक हेयर दे प्रोवाइड द प्लान टू सिंथेसाइज द डाटा अक्रॉस द प्रोग्राम, इंश्योर दैट डाटा इज क्लियरली रिपोर्टेड एंड द स्टेटमेंट्स आर सपोर्टेड बाय द एप्रोप्रिएट स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, प्रिपेयर फॉर क्वेश्चन विच मे कम ड्यूरिंग रिव्यू, प्रिपेयर प्रेजेंटेशन फॉर एडवाइजरी पैनल इफ नीडिड, रिव्यू लेबल लैंग्वेज एंड एड्रेस रेगुलेटरी इशूज इन द लेबल। इसमें स्टैटिशियन है, फर्स्ट वो प्लान बनाता है डाटा को जनरेट करने के लिए, ठीक है, अक्रॉस द प्रोग्राम, उसके द्वारा उसके बाद वो एक चीज़ इंश्योर करता है कि डाटा है जो अच्छी तरह से रिपोर्ट किया हो और जो स्टेटमेंट है जो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस है उसके द्वारा प्रॉपरली सपोर्ट किया हो, और ऐसे क्वेश्चन बनाता है जो रिव्यू टाइम हमारे दिमाग में आ सकते हैं कि इसका आंसर कैसे करना है। प्रेजेंटेशन बनाते हैं फॉर एडवाइजरी पैनल, अगर एडवाइजरी पैनल को प्रेजेंटेशन चाहिए वो भी स्टैटिस्टिशियंस बनाते हैं, और जो लेबल पे लैंग्वेज होती है उसको रिव्यू करते हैं और एड्रेस करते हैं रेगुलेटरी इश्यूज इन द लेबल। दैट इज ऑल अबाउट द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ स्टैटिस्टिशियंस। नेक्स्ट इज द लाइफ साइकिल मैनेजमेंट। Product is on the market. How do we maximize its value? Broaden the indications for use. Identify patient currently not treated. Look for ways to demonstrate the strength of the product compared to others. Look for economic or quality of life benefits. Life cycle management में जैसे product market में चला गया, अब हमने उसकी पहले वैल्यू देखनी है, कैसे हम उसकी वैल्यू को मैक्सिमाइज कर पाए, पहले हमने वो देखना है। उसके बाद पेशेंट को आइडेंटिफाई करना है जो उस ड्रग को यूज़ कर पाए, उसके बिना हम ऐसे रास्ते देखेंगे
टू डेमोस्ट्रेट, जिसकी स्ट्रेंथ और प्रोडक्ट की वो डेमोस्ट्रेट कर पाए कंपेयर टू अदर, और उसकी इकोनॉमिक वैल्यू और क्वालिटी ऑफ लाइफ बेनिफिट को हमने चेक करना है प्रोडक्ट की. हियर स्टैटिशियंस रोल इज दे रिव्यू द आइडियाज फॉर द स्टडी सप्लाइड बाय द आउटसाइड रिसर्चर्स, माइन रजिस्ट्रेशन डाटा टू आइडेंटिफाई साइंटिफिक क्वेश्चंस. We have a reasonable chance of addressing, assist in developing plan for new clinical indications, evaluate the development risk. जो statistician है वो ideas को reviews करते हैं, ठीक है, जो out बाहर वाले researcher हैं, जो उसमें study में involved नहीं researcher, जो बाहर outside researcher है, जो वो स्टडीज़ करते हैं, ये उनके आइडियाज़ को रिव्यू करते हैं स्टैटिशियन, और अपने आप की रजिस्ट्रेशन कराते हैं टू आइडेंटिफाई द साइंटिफिक क्वेश्चन, जिसको हमने प्रोबेबल चांसेस होते हैं कि ये वाले क्वेश्चन को हमने एड्रेस करना है. असिस्ट इन डेवलपिंग प्लान, हेल्प करते हैं कि प्लान बनाने के लिए न्यू, अगर हमने न्यू कोई क्लिनिकल इंडिकेशन लिखनी है, जैसे हमने पहले एस्प्रिन को एनाल्जेसिक कहते थे, उसके बाद हमने कार्डिक इफेक्ट को रिपोर्ट किया, दैट इज़ अ न्यू क्लिनिकल इंडिकेशन, ये उसके प्लान को भी बनाने के लिए असिस्ट करते हैं स्टैटिशियंस, बिकॉज दे गिव द क्वांटिटेटिव डाटा एंड इन द लास्ट दे इवेल्युएट द डेवलपमेंट रिस्क. डेवलपमेंट रिस्क है उसको इवेल्युएट करते हैं. दिस इज ऑल अबाउट द रोल ऑफ स्टैटिशियंस एंड स्टूडेंट प्लीज डू रिमेंबर मैथ्स एंड स्टैट्स दे आर सो रिक्वायर्ड फॉर द फार्मास्यूटिकल डिवेलपमेंट एज वेल. इफ यू डेली लाइक माई वीडियो प्लीज टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर दिस वीडियो. थैंक यू सो मच.